ये हैं बया पक्षी के घोंसले। बया पक्षी जो एक छोटा सा पक्षी है, वो दुनिया के सबसे सुंदर और मजबूत घोंसले बनाता है। देखो कितनी कारीगरी की गई है इन घोंसलों में। और बया पक्षी के बच्चे इसमें सुरक्षित रहते हैं, पानी का कोई असर नहीं होता, हवा का असर नहीं होता। बहुत सुंदर कारीगरी का नमूना है ये घोंसला। अभी आपको हम एक टूटा हुआ घोंसला दिखाते हैं। ये देखिए कितना शानदार बुना है, जैसे नारियल का खोल नहीं होता ऊपर से, उतना मजबूत। देखो अंदर तक, इसमें कहीं भी आपको एक बूंद पानी जाने का भी रास्ता नहीं दिखाई देगा। और ये देखो